हेलो दोस्तों, आज ये फार्म का डे 15 देख सकते हो। और अपन ने पूरा फुल फेस दे चुके हैं फार्म का एरिया। अभी इधर पूरा पंखा टच है अपना, और एग्जॉस्ट भी 3 रेगुलर चल रहे हैं अपने गर्मी के दिनों में, और कूलिंग पैड भी लग गए। और ये इधर कूलिंग पैड तक के भी फुल फेस अपन दे चुके हैं, और बड़े फीडर पूरे तरीके से लग चुके हैं। और छोटे फीडर है अभी 10-20, तो ये उठाने के हैं। ये ओडी आएगी आज। मॉडिलिटी नॉर्मल चल रही है 4, 5, 6। अभी कोई दिक्कत नहीं है फॉर्म में। और आज 540 ग्राम का आ चुका अपना चिक्स।